ये स्पोर्ट्स कार में पीछे इतनी छोटी सीट देती ही क्यों है जहाँ पे कोई बैठ भी नहीं सकता। अब कुछ लोग आएंगे बोलेंगे कि नहीं भाई वो बच्चों के लिए होता है, बच्चे छोटे होते हैं, बच्चे बैठ भी जाएंगे वहाँ पे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सच नहीं है। अब कुछ लोग आएंगे बोलेंगे कि नहीं भाई वो बच्चों के लिए नहीं है, वो जो शॉपिंग बैग है वो तुम्हारा रखने के लिए, उसके लिए जगह दी है पीछे, लेकिन ये भी सच नहीं है। द ट्रूथ इज दैट मोस्ट ऑफ द वेस्टर्न कंट्रीज में 2 सीटर गाड़ी पे जो टैक्स और इंश्योरेंस लगता है वो बहुत ज्यादा है। तो अगर पीछे 2 सीट ऐड करते तो गाड़ी 4 सीटर बनेगी, और इसी वजह से ये बड़ी बड़ी कार कंपनीज अपने स्पोर्ट्स कार में पीछे छोटी सी 2 सीट देते हैं जहाँ पे कोई बैठ भी नहीं सकता, ताकि उनका टैक्स और इंश्योरेंस दोनों कम हो और उनकी गाड़ी की ओवरऑल कॉस्ट कम हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना एंड फॉलो बटन को भी दबा देना।